सभी चिकित्सक गणों को नमस्कार। 2 बज रहा है, 2 मिनट रुक जाओ, फिर अपन चलते हैं, है ना। 2 मिनट रुक जाओ, ठीक। अभी तक हम लोग एलिमेंट्री कैनाल से रिलेटेड डिसऑर्डर्स को, जिसके कारण फीवर आता है, को पढ़ रहे थे। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में घुस रहे हैं। रेस्पिरेटरी में इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ठंड का समय है, सर्दी खांसी बुखार देखने को मिलता है। तो कास या यूं कहूँ कफ या यूं कहूँ खांसी, इसका जो सिमिलर लैंग्वेज है, सामान्य भाषा में इसको खांसी, कास, खांग और अंग्रेजी में कफ कहते हैं। परिचय के तौर पे जिस विकार में रोगी को बार बार खांसता है, या फिर वो सूखी आती हो या फिर वो गीली आती हो, गले से बलगम निकलता है, वह कास है। सामान्य व्यवहार में कास को शुष्क बलगम या आर्द्र गीली कास को 2 प्रकार से देखा जा सकता है। लंग्स के रोगों में यह सर्वप्रथम प्रमुख लक्षण होता है। श्वास मार्ग में अथवा लंग्स के अंदर जो स्थित एक्सटर्नल पदार्थ जो होता है, जो श्वास के अवरोध और जो उसका पदार्थ होता है, जो क्षोभक होता है, इरिटेटिंग पदार्थ होता है, को बाहर फेंकने का ये प्रायः कार्य करता है। इसमें याद रखने वाली चीज़ होती है कि कास के साथ कफ मतलब स्प्यूटम हो सकता है अथवा नहीं भी हो सकता है। पहले प्रकार की अगर बात करते हैं तो प्रोडक्टिव कफ और कफ विथ एक्सपेक्टोरेशन, तथा दूसरी प्रकार की अगर बात करते हैं तो सूखी खांसी, जिसको ड्राई और नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। रोग के प्रमुख कुछ कारण होते हैं। मुख, नासिका तथा गले में घूम के प्रवेश करने वाले या धूल गर्दा जो डस्ट होता है, उसके जो उपयुक्त मार्गों में चले जाने के कारण अथवा वायु द्वारा प्रेषित आमरस के मुख की ओर आने से, व्यायाम तथा रुक्ष अन्न सेवन करने से, भोजन के विरुद्ध मार्ग में चले जाने से तथा मलादि तथा छींकों के कारण के जो वेग होते हैं, जो उसके वजह से अवरोध होते हैं, उसके कास की उत्पत्ति होती है। खांसी श्वास तंत्र के रोगों में रक्त भित्ति, हृदयपात, मध्य वाकश, मेल्डिस्टेनियम के जो कैंसर होते हैं उसमें, या यूं कहूँ कि नियोप्लाज्म होते हैं उसमें ये लक्षण होती है। अगर मैं पानी पी लेता हूँ, आप लोग थोड़ा सा रिलैक्स आप लोग भी कर लीजिए। मैं पानी पी लेता हूँ, मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है। किसी ने बोला था क्लास बंद हो गई है। कहाँ बंद हुई है भाई? मुझे तो नहीं दिखता। आप लोगों को कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ खोज के ले आते हो, पता नहीं क्या बोलते हो, समझ में नहीं आता मुझे। तो हम लोग आज कफ को पढ़ रहे हैं। कफ एक्सपेक्टोरेंट कफ जो होता है वो, या अन्य जो कफ होते हैं उसके बारे में। कफ मतलब
जो रिलेटेड टू डिजीज़ बाय लंग्स रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को पढ़ रहे हैं। इसमें जो प्रमुख लक्षण होते हैं, खांसी जो मुख्यतः अगर बात करें तो ये 2 प्रकार की होती है। एक शुष्क कफ, जिसको हम लोग ड्राई कफ कहते हैं। कास के जो कफ होते हैं, प्रेशक न होना, बार बार सूखी खांसी आना, छाती में दर्द, सीना जो सिर होता है उसमें शंख, उदर और पेशर्व की जो दर्द होती है, सूल होती है, वो अरोदाह या वक्ष से घुटने में, मतलब छाती से जब हम कोई चीज़ गुटकते हैं ना तो यहाँ पे दर्द महसूस होता है। कई बार उसके वजह से फीवर आ जाता है। मुख जो होता है वो सूखा सूखा महसूस होता है, प्यास की अधिकता होती है, मुख में कड़वापन होता है, स्वर जो होता है वो भेद जाता है, आवाज़, गला जो होता है वो बैठ जाता है। ये लक्षण में होता है। अगर हम लोग बात करते हैं उत्पादी अथवा अद्रा काश, मतलब जो गीला कफ होता है, काश में बार बार खांसी आती है, बहुत सा गाढ़ा बलगम निकलता है, मुख के द्वारा जो कफ वृत्त होता है उसमें रहने पर दिन भर व्यक्ति को आलस महसूस होता है, सिर दर्द, और कभी कभी जो सूंघनाशक होता है उसमें, तथा शरीर में गुरुत्व जो लक्षण होते हैं वो दिखाई देते हैं। काश एक कारण है, और दूसरी ओर ये श्वसन रोग में, क्योंकि दोनों प्रकार के अवस्थाओं में उत्पन्न होती है, अनेक रोगों में कफ एक लक्षण या उपद्रव के रूप में मिलता है, और जहाँ यह एक व्याधि के रूप में होता है, वही इसके लक्षण, अवस्था और दोष अनुसार रूप जो उसका होगा, उसके जो इस कंडीशंस होते हैं और उसके जो स्टेप वाइज हम बात करते हैं, तो उसको निदान और चिकित्सा कैसे होनी चाहिए उस पे हम चर्चा कर रहे हैं, क्लासेस चल रही है। याद रखने वाली चीज़ है कि फेरेंजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस, लेरेंजाइटिस, इसके अलावा में श्वासनी वास्फरक, श्वासनी शोथ, निमोनिया, काली खांसी, फुफ्फुस आवरण शोध, इन्फेक्शन, और कई बार इन्फेक्शन एंड इन्फेस्टेशन होता है। यांत्रिक शोध की अगर हम बात करते हैं तो धूम्रपान, स्वर यंत्र या श्वासन प्रणाली में किसी तरह का बाहरी पदार्थ, फॉरेन पार्टिकल्स चला गया है, और ऐसे कंडीशन में सेल एफबी का जो लगता है कभी कभी कि गले में कुछ फंस रहा है, कुछ पैदा हो रहा है, ऐसी खांसी के माध्यम से स्नायिक, जिसको हम लोग मेडिटेशन या अबुर्द की परिभाषा इसको दी जाती है, एवं एन्यूरिज्म की उस उपस्थिति भी पाई जाती है। अगर हम लोग बात कर रहे हैं थर्ड की, तो प्रति वर्ष, मतलब इसको हम लोग रिफ्लेक्स की बात करेंगे, उदर कृमि, हृदय आवरण शोध, कर्ण रोग, गूथ मतलब जिसमें वैक्स कान के अंदर आता है, उदर विकार, यकृत विद्रोही आदि से कास भी उत्पन्न हो सकता है। रोग का अगर हम पहचान करते हैं तो कैसे करेंगे? इसमें श्वास तंत्र से रोगी को कास सबसे अधिक पाया जाने वाला लक्षण है। खांसियों पर जब कफ निकलता है तो उसको
ब्रोंकाइटिस, अस्थमा आदि देखा जा सकता है। इस बात का सूचक है ये कि लंग्स में ब्रोंकोस अथवा उधर श्वासन तंत्र जो है उसमें कहीं कोई कफ से रिलेटेड विकृति तो नहीं है। ड्राई कफ हो तो यह जानकारी मिलती है कि गले और स्वर तंत्र में कहीं रक्त व्याधि कंजेक्शन है अथवा फुफ्फुस सावरण शोध इन्फ्लेमेशन है। फेरिंजाइटिस, टॉन्सिल इन्फ्लेमेशन, एक्यूट ब्रोंकाइटिस, प्लूरिसी, जिसमें एक्यूट ब्रोंकाइटिस में कई बार प्लूरल इन्फ्यूज़न भी लिखा रहता है। ये एक तरह का एसाइटिस टाइप का है लेकिन लंग्स में होता है। थक जाता हूँ यार काम कर करके। शुष्क काष्ठ जब होता है, कंजेक्शन जब आता है तो व्यक्ति को टॉन्सिलाइटिस, इन्फ्लेमेशन, तीव्र ब्रोंकाइटिस, प्लूरिसी, ट्यूबरकुलोसिस प्रारंभ अवस्था आदि में सूखी खांसी आती है। कान में मैल तथा बच्चों के पेट के विकार में भी सूखी खांसी आती है। गीली खांसी कैसी होती है? क्या बोलना चाहिए, चीरकारी, ब्रोंकाइटिस, श्वासनी विफर, ब्रोंकोटाइटिस, ट्यूबरकुलोसिस, लंग्स के अंदर किसी प्रकार का विद्रोह हुआ हो या लंग्स कैंसर आदि में आता है। खांसी के दौरे जब पड़ते हैं तो श्वासन रोग, कुकुर खांसी, स्नोफाइलिया, श्वासन वाष्पारक, बढ़े हुए ट्यूबरकुलोसिस और जो हम सांस लेते हैं उसकी नलिका के अंदर के कैंसर में आता है। कमज़ोर और छोटी खांसी जो होती है वो प्लूरिसी के द्वारा आती है। इसमें पीड़ा के कारण रोगी को जोर से नहीं खांसी पता न, मतलब जोर से खांस नहीं पाता है। निमोनिया आदि में जो लंग्स के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है उस पर ऐसी खांसी मिलती है जैसे हिस्टीरिया की खांसी जोर से आती है और उसमें कुछ निकालता नहीं। तो ये पहचान हुआ। परिणाम क्या है? वृद्धावस्था में रोगी होने वाली इस प्रकार की खांसियों में को यथाय बताए कारण ट्यूबरकुलोसिस में जहाँ लंग्स काश क्षीण व्यक्तियों को शरीर का नाश कर देती है, बलवान रोगी को भी यह कभी साध्य तथा कभी पर्याय होता है। स्वाभाविक खांसी कफ से निकलने वाले कफ या स्राव को बाहर निकालने के लिए एक प्राकृतिक साधन का दुरुपयोग करते हैं, अर्थात कफ या स्राव की अनुपस्थिति में भी खांस कर कफ बाहर निकालने की कोशिश करते हैं तो गहरे जो गाल होता है उसके आने पर कोशिकाओं जो होती हैं उसके अंदर गले का जो ऊपरी वयस्क जो लोग होते हैं उसके ऊपरी का जो क्षोभ होता है उसमें उत्पन्न किया जाता है और यही शोध दृष्टि खांसी का मूल कारण होती है। रोगी को यथासंभव खांसना नहीं चाहिए।
नींद आ रहा मुझे, तो मैं आज इस क्लास को यहीं ड्रॉप कर दूं। तो ये सारी तथ्य निकल के सामने आती हैं और यही कारण होता है कि कफ आता है व्यक्ति को इसके अंदर। इसकी कुछ विधि होती है, उस विधि को जान लीजिए। इस विधि के अंदर मूल कारण जो होता है वो होता है लेग्जेटिव, पसीना लाने वाली दवाइयों को देना चाहिए, कंप्लीट बेड रेस्ट करवाना चाहिए, गर्म जगह पर रख कर के रोगी को शीत से बचाना चाहिए, पीने के लिए गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, शाम को सोने के पहले कफ एंटी कफ जो रिलेटेड रेमेडी होती है उसको दें। मूल कारण दूर करने के बाद भी अगर खांसी न जाए तो उसकी तकलीफ़ लैक्षणिक चिकित्सा करें। सामान्य रूप से काश में चिकित्सा में रोगी की तक जो प्रकृति होती है, बल हो या रोग हो, उसकी अवस्था दोष और भेद के अनुसार अनेक औषधियाँ योग सहायक चिकित्सा में हम लोग क्या करते हैं। इसमें एक खास बात है याद रखने वाली। सामान्य रूप से जब कफ की चिकित्सा कर रहे हों तो रोगी की जो प्रकृति होती है वो बिल्कुल, उसकी जो टेम्परामेंट होती है उस पर बिल्कुल ध्यान देने की आवश्यकता होती है। बल तथा रोग की जो अवस्था होती है वो दोष के कारण भेद के जो अनेक अनुसार जो उसके औषधियों का योग होता है, कंपाउंड होता है, उसका प्रयोग इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में किया जाता है। तो आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। मैं इसी के साथ आज आज्ञा चाहूँगा क्योंकि स्लीपिंग मोड में मुझे जाने का मन कर रहा है, शरीर थक चुका है और अब शायद मैं अभी पढ़ा ना पाऊँ। 2 क्लास दिए हैं। इस क्लास को आप लोग बिल्कुल रीड कीजिएगा, समझ में आएगा, और जहाँ नहीं समझ में आएगा अपने सवाल रखिएगा। क्योंकि संडे की जो मीट क्लासेस चालू होती हैं, इस महीने तो नहीं लेकिन हाँ अगले महीने से वो चालू मैं कर दूंगा, जो कि सेकंड फेज़ का फर्स्ट वे है, सिलेक्शन ऑफ मेडिसिन। और अगर आपको लगता है कि आप अपना जो पढ़ा रहे हैं हम उसको आप रीड कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल अच्छी चीज़ है। क्योंकि डायलूशन और डोजोलॉजी क्लियर होते के साथ ही आपको नासक रिसर्च मेथोडोलॉजी क्या है और क्यों अलग काम कर रहा है इसकी आप सभी को जानकारी हो जाएगी। मुझे मेरी काबिलियत से जानिएगा, सहानुभूति मत दिखाइएगा। मुझे सहानुभूति वाले पसंद नहीं हैं। अगर मेरे में काबिलियत है तो आप आएंगे, और अगर मेरे अंदर काबिलियत नहीं है तो आप नहीं आएंगे। तो इसी के साथ मैं आज के इस क्लास को विराम दूंगा, कफ को, और कल इसके आगे की क्लासेस पे मैं सुचारू रूप से आप सभी के समक्ष हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आज्ञा चाहूँगा। जय हिंद, जय इलेक्ट्रोहोम्योपैथी, जय काउंट सीजर मैटी जी, जय नासक मेथोडोलॉजी।